गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार। मैं आज आपके लिए लाया हूँ होम्योपैथी की बहुत ही अच्छी कफ सिरप स्टोबाल। यह किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे खांसी के अंदर कफ आता हो, यह हर तरह की खांसी के अंदर बहुत ही उपयोगी है। बच्चे, बूढ़े, जवान, किसी भी प्रकार की खांसी हो उसमें यह तुरंत आराम देती है। तथा इसका यूज करने का तरीका इस प्रकार है कि दिन में इसको 3 बार, बच्चों को 5-5 ml और जो बड़े हैं उनको 10-10 ml दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम को दीजिए और खांसी, किसी भी प्रकार की खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।